early in the morning is to chant the Guru Vastakam prayers. This is part of the most auspicious part of the day, what we do, the very first thing. अपने दिन की शुरुआत में जो सबसे पहला काम हम करते हैं वो करते हैं गुरु अष्टकम गाते हैं, जो कि हमारे पूरे दिन का सबसे महत्वपूर्ण कार्य है, जो सुबह सुबह उठकर के सबसे पहला कार्य करना गुरु अष्टकम करना। श्रील विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर says, one who with great care and attention loudly recites this beautiful prayer to the spiritual master during the Brahma Muhurta obtains direct service to Krishna. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur batate hain ki koi vyakti bahut hi dhyan purvak samarpan ke sath unche swar mein pratidin Brahma Muhurt mein subah subah Brahma Muhurt mein ye jo guru ashtakam likha gaya hai isko jo pratidin gaata hai usko nischit roop se Shri Krishna ki sakshat seva prapt hoti hai. Saying so, besides, we know that Krishna is never alone. So, when you say Krishna, that includes Vrindavan. That means you will also attain the abode of Lord Krishna, Shri Vrindavan Dham. तो ये हमारे आचार्य बता रहे हैं कि जब आप कृष्ण को प्राप्त करेंगे तो कृष्ण के साथ ही साथ आपको फ्री में मिलेगा श्री वृंदावन धाम, क्योंकि कृष्ण वृंदावन से अलग नहीं रहते कभी. So our connection to Krishna is the spiritual master. तो हमारा श्री कृष्ण के साथ जो संबंध है वो है श्री गुरुदेव के माध्यम से. Without the mercy of the spiritual master, then we will not get the mercy of Lord Krishna. बिना श्री गुरु की कृपा के हम श्री कृष्ण की कृपा प्राप्त नहीं कर सकते. In the Guru Vastakam prayers, it says that the spiritual master is receiving benediction from the ocean of mercy. Just as a cloud pours water on a forest fire to extinguish it, so the spiritual master delivers the materially afflicted world by extinguishing the blazing fire of material existence. I offer my respectful obeisances unto the lotus feet of such a spiritual master, who is an ocean of auspicious qualities. So Guru Ashtakam mein bataya gaya hai ki Shri Gurudev Krishna ki kripa rupi samudra se kripa aur var ko lete hain, usi prakar se jis prakar se badal samudra se jal ko lekar ke jalte hue janglon ke upar barsha karke usko shant karta hai, usi prakar se Gurudev kya karte hain, Gurudev Krishna ki kripa rupi samudra se kripa lekar ke aur is sansar ke andar bhautik kleshon se chalte hue logon ko ka udhar karte hain unke upar ye kripa barsha karke. Aise Shri Gurudev ke charnon mein hum baar baar pranam karte hain. After many, many lifetimes, we have come into this human form of life, going down to different species of life, even up to having the form of the demigods and having form in the hellish planets. तो इस संसार में हमने जन्म लिया है और बद होने के पश्चात हम लोग इस संसार में अलग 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 योनियों में जाते रहे हैं, यहाँ तक कि हम कभी देवता भी बने हैं और कभी नर्क में भी जाते हैं. Somehow we become fortunate to come to this human form of life again. तो किसी न किसी प्रकार से हमारे को ये सौभाग्य प्राप्त हुआ है कि हम दोबारा से इस मनुष्य योनि को प्राप्त कर पाए. प्रमंदा कोनो भगवान जी गुरु कृष्णा प्रसादी पाई भक्ति लता बीच. Somehow we receive this fortune of attaining the seed of bhakti from the spiritual master. और उस पर भी हमारे को एक और सौभाग्य ये प्राप्त हुआ है कि हम किसी न किसी प्रकार से श्री गुरु के संपर्क में आए और उसे भक्ति लता का हमने बीज प्राप्त किया. Krishna has anxieties also, but his main anxiety is when we will all go back to Godhead. तो कृष्ण को भी कई चिंताएं होती हैं, परंतु उनकी मेन चिंता ये रहती है हमेशा कि कब ये बद्ध जीव वापस भगवान के पास जाएंगे. It is said that Krishna is more eager for us to go back home, back to Godhead, than we do. ऐसा बताया जाता है कि कृष्ण ज्यादा उत्सुक हैं हमारे को अपने पास बुलाने के लिए, हमसे कई गुना ज्यादा उत्सुक कृष्ण हैं हमारे को अपने पास बुलाने के लिए. So from time to time, once in one day of Lord Brahma, Lord Krishna will come.
समय समय पर ब्रह्मा जी के हर दिन में कम से कम एक बार श्री कृष्ण आते हैं. And this is very rare. That is after what? 4.3 billion years. लगभग 4 अरब से भी ज्यादा समय के पश्चात ये समय आता है जब श्री कृष्ण आते हैं ब्रह्मा जी के दिन में एक बार. So Krishna's coming to the material world is very rare. तो कृष्ण का इस भौतिक संसार में आना बहुत ही दुर्लभ है. Similarly, his pure devotees. और उसी प्रकार से श्री कृष्ण के शुद्ध भक्तों का भी बड़ा ही दुर्लभ आगमन होता है. Are very rare to be found. बहुत ही दुर्लभ आगमन है श्री कृष्ण के भक्तों का भी, शुद्ध भक्तों का. And pure devotional service is very rarely seen as well. और उस पर भी जो शुद्ध भक्ति है श्री कृष्ण चरणों में वो और भी ज्यादा दुर्लभ मानी जाती है. भगवान भक्ति एंड भक्ता very rare in this world. इस संसार के अंदर, इस भौतिक संसार के अंदर भगवान भक्ति और भक्त बहुत ही दुर्लभ है. So the Suddha Bhakta, the pure devotees of the Supreme Lord, represents the Supreme Lord himself. तो जो भगवान के शुद्ध भक्त होते हैं वो श्री कृष्ण का प्रतिनिधित्व करते हैं यहाँ पर. And they have the same anxiety as that of the Supreme Lord. और इन शुद्ध भक्तों की भी सेम, बिल्कुल सेम चिंता होती है, बिल्कुल उसी प्रकार से वो भी चिंतित रहते हैं जैसे कृष्ण. They carry the same mood as the Supreme Lord. How the conditioned souls will end up their suffering in this material world and go back home back to Godhead. तो ये शुद्ध भक्त जो होते हैं ये भी श्री कृष्ण जैसे ही भाव रखते हैं, और इनका भाव ये होता है कि कब वो दिन आएगा जब ये सब के सब संसार के पतित जीव भगवान के कृष्ण के चरणों में वापस जाएंगे. We actually, before coming to Krishna consciousness, we were like somehow feeling that, oh, it's okay, everybody is suffering, so there's no problem, I'm also suffering, so what is the difference? तो कृष्ण भावना में आने से पहले लगता था ठीक है, सब लोग कष्ट उठा रहे हैं, परेशान हैं, हम भी उठा रहे हैं, तो कौन सी बड़ी बात है. Everyone is struggling, I'm struggling, so what? ठीक है, सब लोग परेशान हैं, सब लोग प्रयास कर रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं जीवन में, हम भी कर रहे हैं. Did you feel the same thing before? आपको भी ऐसी लगता था पहले? Yes. For I'm the only one. Before I thought this is normal to suffer. Yes, it's normal to suffer. मान बोले कि पहले ऐसा लगता था कि इस संसार में कष्ट उठाना एक नॉर्मल सी बात है. it is abnormal to be happy. और ये असाधारण बात हो जाएगी कोई खुश रहे. Before we don't really know what is real happiness. Actually पहले हमें पता ही नहीं था कि असली खुशी, असली आनंद होता क्या है. The happiness that we are experiencing before coming to Krishna consciousness is so flickering that actually, as Prabhupada says in one of the purports, it's part of our suffering. So, इस संसार में खुशी जो है वो अगर आ भी जाती है हल्की फुल्की तो वो इतनी अस्थिर होती है कि श्री प्रभुपाद जी बोलते हैं कि ये भी जो है हमारे सफरिंग का, हमारे कष्टों का एक हिस्सा ही है. But when we met the bona fide representative of the Supreme Lord, the spiritual master, we understood that yes, there is a better life. पर जब हम श्री कृष्ण के शुद्ध प्रतिनिधि श्री गुरुदेव के चरणों में आते हैं, गुरु शरण में आते हैं, तब हमें आए तो हमें पता चल गया कि इस संसार में कुछ और भी सीधे सीधे हैं, एक अच्छा जीवन जी है. Through his lotus mouth, we hear about transcendental topics regarding the supreme absolute truth. तो श्री गुरुदेव के मुखपद में से, मुख कमल से हम कई सारे शब्द सुनते हैं जिससे कि हम श्री भगवान के बारे में जान सकते हैं, परम सत्य के बारे में. We become convinced that yes, there is a life where there is no anxiety. तो श्री गुरु से सुनने के बाद हम इस बात को विश्वास कर पाते हैं कि एक और ऐसा जीवन भी एग्जिस्ट करता है संसार में जो कि सब प्रकार की चिंताओं से मुक्त है, परेशानियों से मुक्त है. Of course, in the initial stage in Krishna consciousness, we also struggle. But it's a different kind of struggling. परंतु अपना ये सच्ची बात है कि अपने आध्यात्मिक जीवन का भी जो शुरुआती समय होता है उसमें हम कई प्रकार के संघर्ष करते हैं. Because of our impurities from the past, the struggle is there for purification.
और वो शुरुआत में जो वो संघर्ष होता है क्योंकि हमारे पिछली जो अशुद्धताएं हैं हमारे चेतना में गंदगी है उसके कारण शुरू शुरू में संघर्ष होता है हमारे शुद्धिकरण के लिए. But if we follow the instructions of the spiritual master, his order, it is said in the scriptures that the secret of success is to follow the orders of the spiritual master. पर अगर हम अपने श्री गुरु के चरणों की आज्ञा का पालन करते हैं जैसा कि शास्त्र में बताया गया है कि सफलता की कुंजी सिर्फ एक ही चीज में है कि हम अपने गुरु की आज्ञाओं का और उनकी मुख से निकले हुए शब्दों का यथारूप पालन करें. So then there may be struggling in the beginning of practice of Krishna consciousness, but as long as we are trying to follow the orders of the spiritual master, then eventually everything will become clear and everything will be fine and everything will be blissful. तो हो सकता है कि अपने शुरुआती आध्यात्मिक जीवन में हम कई प्रकार के संघर्ष कर रहे हो परंतु जब तक हम अपने गुरुदेव की आज्ञाओं का यथारूप पालन करते रहेंगे तो धीरे धीरे सब कुछ अच्छा हो जाएगा हमारे जीवन जो आनंद में हो जाएगा सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी. The process of Krishna consciousness will enable us to understand our loving relationship with the Supreme Lord, and this can be accomplished by establishing our relationship with the spiritual master. So, ये आध्यात्मिक जीवन के जो साधनाएं हैं, इनका पालन करते करते हमारे को ये साधनाएं और ये प्रोसेस जो है हमारे को समर्थ बना देगा कि हम श्री कृष्ण के साथ अपना संबंध दोबारा से स्थापित कर सकें. परंतु वो संबंध स्थापित तब हो पाएगा जब हम अपना संबंध स्थापित कर पाएंगे अपने श्री गुरुदेव के साथ. Chanting the holy name, dancing in ecstasy, singing and playing musical instruments, the spiritual master is always gladdened by the Sankirtan movement of Lord Chaitanya Mahaprabhu. तो भगवान के नामों का कीर्तन करते हुए उत्साह में प्रेम से नाचते हुए और पूरी तरह से अपने तन मन धन को श्री कृष्ण चरणों में समर्पित करके पूरी तरह से जो कृष्ण के चरणों में सेवा लगे हुए ऐसे श्री गुरुदेव को प्रणाम करते हैं. Because he is relishing the mellows of pure devotion within his mind, sometimes his hair stands on end, he feels quivering in his body. क्योंकि ये श्री गुरुदेव हमेशा अपने मन में श्री कृष्ण का स्मरण कर रहे हैं, उस स्मरण के कारण कई बार उनके शरीर पर रोंगटे खड़े हो जाते हैं और आंखों में आंसू आ जाते हैं. And tears flow from his eyes like waves. और वो जो आंसू बहते हैं उनकी आंखों से वो ऐसा लगता है कि मानो नदियां बह रही हैं. I offer my respectful obeisances unto the lotus feet of such a spiritual master. So, Guru, the spiritual master, is very happy to see when the disciples are engaged in chanting the holy names of the Supreme Lord, dancing in the kirtan. तो श्री गुरु प्रसन्न होते हैं देख करके कि उनके शिष्य जो हैं श्री नाम संकीर्तन में नाच रहे हैं प्रेम से और उत्साह से हरि नाम का उच्चारण कर रहे हैं. इसको देख करके आध्यात्मिक गुरु को बहुत आनंद होता है. Our movement is called Sankirtan movement. हमारा जो आंदोलन है वो संकीर्तन आंदोलन कहलाता है. So it is good to learn also how to play these different instruments, kartals, mridangas and harmoniums. इसलिए अच्छा है कि हम ये अलग अलग जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं करताल मृदंग और हारमोनियम इन सबको सीखे बजाना. We've been to many places where no one knows how to play kartals or even harmonium and mridanga. तुम्हारे बोले मैं कई स्थानों पर गया हूँ जहाँ पे कोई नहीं जानता करताल बजाना मृदंग बजाना हारमोनियम बजाना. Or during the kirtan they will be sitting like or standing like a tree. और कई स्थान पे तो कीर्तन के बीच में एकदम पेड़ की तरह ऐसे खड़े रहते हैं. They will not move an inch. बिल्कुल एक इंच भी नहीं हिलते अपनी जगह. But not in Delhi. पर दिल्ली में नहीं. Some other places here in India, they're very enthusiastic in this, especially Mayapur. तो कुछ स्थान जो है भारत के अंदर वहाँ पे बड़े उत्साही लोग रहते हैं विशेष रूप से मायापुर धाम में. So whenever the spiritual master sees us actually enjoying means participating in the kirtan, is chanting, congregational chanting of the holy names of the Lord, then he becomes extremely happy that we are actually
taking part in this process. तो श्री गुरु जब देखते हैं कि उनके शिष्य जो है पूरी तरह से कीर्तन रस का आस्वादन कर रहे हैं, आप कीर्तन रस का आस्वादन करने का मतलब है कीर्तन में हैं और उसमें नाच रहे हैं, गा रहे हैं, पूरी तरह से अपने आप को उसमें लीन कर दिए, ये देखकर के श्री गुरु को बहुत प्रसन्नता होती है। Yeah, it is not how melodious the kirtan leader is singing. It is not how he knows many tunes. ये ऐसा नहीं है कि कीर्तन जो गाने वाला है वो कितना सुंदर सुंदर धुनों में गा रहा है, कितने सुंदर तरीके से गा रहा है और कितनी सारी धुन वो जानता है। It is how sincere the kirtan leader glorifying the supreme lord, because kirtan means glorifying the supreme lord. परंतु ज्यादा महत्वपूर्ण यह है कि जो कीर्तन लीड करने वाला है वो इतनी गंभीरता से श्री भगवान का गुणगान करना चाह रहा है कीर्तन के माध्यम से, क्योंकि कीर्तन का मतलब है भगवान की कीर्ति का गान करना। And Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, he would often ask one of his disciples to lead kirtan, but this disciple of his is out of tune melodiously, is not very pleasing to hear. तो कई बार श्री भक्तिसिद्धांत महाराज अपने कुछ शिष्यों को कीर्तन लीड करने के लिए, कीर्तन गाने के लिए बोलते थे, परंतु ये जो शिष्य थे श्री भक्तिसिद्धांत सरस्वती ठाकुर के, इनको ठीक से गाना नहीं आता था, ताल भी तोड़ देते थे और कई बार राग भी खराब कर देते थे। And the disciples were asking Guru Maharaj, why is this devotee singing all the time? You chose him to sing. तो कई शिष्य श्री भक्ति सिद्धांत महाराज के पूछते थे कि ये तो इतना आनंद भी नहीं आता जब ये गाते हैं गुरुदेव, आप हमेशा इन्हीं को क्यों चुनते हो गाने के लिए? And Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur says, well, because he has sincerity, he has bhav, he has love. It may not be pleasing, you are not hearing actually his sincerity. So Bhakti Siddhanta Maharaj बोले, क्योंकि इस व्यक्ति के अंदर प्रेम है, भाव है नाम के प्रति, और वो तुम्हारे को वो भाव और प्रेम नहीं सुनाई दे रहा, इसलिए तुम्हारे को आनंद नहीं आ रहा। So Guru Maharaj is like that also. He likes to chant, he likes to engage his disciples in chanting, glorifying the Supreme Lord, especially during Ratha Yatras. तो हमारे गुरुदेव भी वो भी बहुत प्रसन्न कर रहे हैं कीर्तन में पार्टिसिपेट करना, गाना, और वो अपने बाकी शिष्यों को भी कीर्तन में लगाते हैं नाचने गाने के लिए, स्पेशली रथ यात्रा के समय पे। But we can feel his sincerity, his deep love for the Supreme Lord while chanting. परंतु हम इस चीज का अनुभव कर सकते हैं कि जब गुरु महाराज कीर्तन में नाच रहे होते हैं, कीर्तन में गा रहे होते हैं भगवान के लिए, तो जो उनके हृदय में श्री कृष्ण के प्रति प्रेम की भावना है, जो गंभीर भाव है, हम उसको अनुभव कर सकते हैं। They may not be invited. I'm sure they want to hear him also in different kirtan melas where so many devotees, they, every time you hear them, they have a different tune, different melody. They may not be invited or asked to lead like that, but definitely you can hear the purity from his chanting. तो हो सकता है कि क्योंकि कीर्तन मेला में कई सारी मेलोडीज होती हैं, कई तरीके से सुंदर तरीकों से गाया जाता है अलग अलग ट्यून्स में, वह हो सकता है कि ऐसी स्थिति में गुरु महाराज को कभी बुलाया ना हो कीर्तन करने के लिए, परंतु उनकी जो प्योरिटी है, उनकी जो शुद्धता है हरिनाम का उच्चारण करते हुए, उसको नकारा नहीं जा सकता। He may be singing the same melody or tune most of the times, but we never feel tired of hearing it. तो हो सकता है कि गुरु महाराज हमेशा एक ही धुन जो है बार बार गाते हो, लंबे समय के लिए गाते हो, पर हमें कभी ऐसा नहीं लगता कि हम बोर हो गए, थक गए एक ही धुन को सुन सुन के। Sometimes Srila Prabhupada also, when he will chant, he will close his eyes and tears will be coming from his eyes. Some of his disciples says that tears will be like shooting, like coming from his eyes. तो कई बार श्रील प्रभुपाद जी जब कीर्तन करते थे तो उस समय प्रभुपाद जी अपनी आंखें बंद कर लेते थे और उनकी आंखों से अश्रु बहने लगते थे। तो कुछ श्रील प्रभुपाद जी के जो शिष्य हैं, जो नजदीकी शिष्य थे, वो ऐसा बताते हैं कि वो जो अश्रु निकलते थे एक धार की तरह बाहर परस्पर निकला करते थे। And sometimes they will see like real diamonds on the side of his eyes, like this, some kind of tears that's not gonna drop, but it's just there. तो कई बार श्री प्रभुपाद जी की आंखों के साइड में ऐसे चमकते हुए कोई मणि से नजर आते थे, जो कि वो ऐसे अश्रु होते थे जो कि नीचे नहीं गिरे पर वहीं पर चमक रहे। So he was asked one time also, is it all right, Srila Prabhupada, to cry?
तो एक बार किसी ने शिष्य ने श्रील प्रभुपाद से बोला क्या प्रभुपाद जी ठीक है कि धो भी ले थोड़ा बहुत इन फ्रंट ऑफ द डेवीज भगवान के सामने धो ले हम थोड़ा बहुत Because in the nectar of devotion, one should not cry in front of the deities also. क्योंकि श्रील प्रभुपाद जी ने एक भक्ति रसायन सिंधु में बताया है कि किसी को भी भगवान श्री के अर्चा विग्रह के सामने रोना नहीं चाहिए He says, yes, amongst devotees, they can understand when you cry, it's your cry of love towards the Supreme Lord. प्रभुपाद जी बोले हाँ अगर आप सिर्फ भक्तों के बीच में हो तब क्योंकि भक्त लोग समझ सकते हैं कि आपकी जो अशुभ है वो कृष्ण की प्रसन्नता के लिए है This is one of the symptoms when you hear kirtan which is done very very sincerely and lovingly when you hear topics about the Supreme Lord it makes you cry actually और ये लक्षण भी है कि जब आप कीर्तन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं कथा सुन रहे हैं तो प्रेम के कारण अश्रुपात होता है और एक्चुअली होना भी चाहिए हमारे साथ One time in Los Angeles, there was one person from India who was crying in front of the deities and rolling on the ground, and Prabhupada just kicked him. एक बार लॉस एंजेलिस टेम्पल में एक भारतीय व्यक्ति था जो वहाँ पे कीर्तन में आंखों से तेज अश्रु बहा रहा था, जमीन पे ऊपर नीचे गड़ागड़ी जा रहा था भगवान की पूजा के सामने ही. तो प्रभुपाद ने जब उनकी तरफ देखा प्रभुपाद ने एक बोला जिसको एक बात हुआ That happened also in Vrindavan. Very often we'll see. अब बोले वृंदावन में तो हम हर दूसरे दिन देखते हैं. This is what we call sahaja or taking the process very cheaply. तो प्रभु ऐसे ऐसे लोगों को सहजिया बोला जाता है वो लोग जो कि इस साधना को इस भजन की साधना को बड़े सस्ते रूप में लेते हैं. But devotee is very Very often we see in Vrindavan they cry in front of the deities. पर कई बार हम वृंदावन में भक्तों को भी देखते हैं जो श्री विग्रह के सामने हैं, रोते हैं, आशीर्वाद देते हैं. That's all right. वो ठीक है. Did you cry when you had darshan of the Supreme Lord this morning? आप कभी रोते हो जब भगवान के दर्शन कर रहे होते हैं तो आंखों से कभी आंसू निकलते हैं? Some of you who cry that means your heart very soft and pure. तो आप में से कुछ लोग जिनके आंसू बहते हैं जो रोते हैं इसका मतलब आपका हृदय बड़ा ही कोमल है और शुद्ध है Means Prabhupada says that if one chants the holy name of the Lord and he does not cry, that means his heart is so impure and very hard. That means anarthas are still there. श्री प्रभुपाद जी बताया कि अगर कोई व्यक्ति हरि नाम का उच्चारण करते हुए उसकी आंखों से अश्रुपात नहीं होता है तो इसका मतलब हमें समझ लेना चाहिए कि हमारा हृदय जो है बहुत ही गंदा है और बिल्कुल फौलाद की जैसा कठोर है The spiritual master is always engaged in the temple worship of Sri, Sri, Radha and Krishna. He also engages his disciples in such worship. They dress the deities in beautiful clothes and ornaments, clean their temple and perform other similar worship of the Lord. I offer my respectful obeisances unto the lotus feet of such a spiritual master. मैं ऐसे श्री गुरु के चरणों में प्रणाम करता हूँ प्रणाम अर्पित करता हूँ जो कि निरंतर श्री श्री राधा कृष्ण के श्री विग्रह की सेवा में लगते हैं और अपने शिष्यों को भी राधा कृष्ण की सेवा में लगाते हैं अर्चा विग्रह की सेवा में लगाते हैं और ये अर्चा विग्रह की सेवा करते हुए उनके मंदिर का मार्जन करते हैं उनका श्रृंगार करते हैं उनकी आरती करते हैं और कई प्रकार से उनकी सेवा करते हैं ऐसे श्री गुरु के चरणों में मैं फिर से प्रणाम करता हूँ Mobile temple coming and going wherever he goes. हमारे गुरु महाराज जो हैं, वो चलते फिरते मंदिर हैं। जहाँ कहीं भी वो जाते हैं, आते हैं, सब जगह मंदिर ही होता है। हरि बोल। It is not that he is carrying the deities are carrying him wherever they go. ऐसा नहीं है कि वो मूर्तियों को भगवान की श्रद्धाओं को लेकर के चल रहे हैं वास्तव में श्री भगवान जो हैं उनके जो अच्छा विग्रह हैं वो गुरु महाराज को लेकर के ढूंढ रहे हैं This love for worshiping the Supreme Lord is cannot be compared even to some of the standards of other temples. तो हमारे so high महाराज की जो स्टैंडर्ड्स हैं और महाराज का जो प्रेम है श्री विग्रह की श्री भगवान की पूजा अर्चना करने का उसको कई सारे मंदिर भी ऐसे हैं जो कि कंपेयर नहीं कर सकते महाराज की जो सेवा करने के स्टैंडर्ड्स हैं
बहुत हाई स्टैंडर्ड है हमारा जिसे First days that I was traveling with him, first few days, he doesn't have that much deities or silas, so only Prabhupada, Nisinghade. He started with Prabhupada, Nisinghade, and then I started to assist him in the worship. तो महाराज कह रहे हैं कि मुझे शुरू शुरू के दिन याद है पहले पहले दिनों में जब महाराज के साथ ट्रेवल करते थे और महाराज के पास उस समय श्रील प्रभुपाद जी थे और नरसिंह देव थे वो ज्यादा विग्रह नहीं थे ये दो विग्रह लेकर के महाराज चलते थे और ये महाराज जी उन महाराज जी की सहायता करते थे उनकी सेवा करते थे एंड समहाउ इन द कोर्स ऑफ असिस्टिंग हिम आई टच समथिंग व्हिच डजंट हैव रिलेशन विद द पूजा तो महाराज के साथ पूजा में सहायता करते हुए महाराज ने गलती से किसी चीज का स्पर्श कर दिया जिसका पूजा से कोई संबंध नहीं था hey, told me, you are very unclean. महाराज बोले बहुत गंदे हो okay, do you achaman, do achaman. महाराज बोले जा आज को करो जाके बैठ He is very strict, more strict than many of our ISKCON temples. महाराज बहुत strict है बहुत ही पक्के हैं अपनी सेवा के लिए और कई सारे मंदिरों में भी इतने कठोरता से नियमों का पालन नहीं होता है जैसे महाराज कठोरता से पालन He doesn't take it casually. He doesn't take it for granted. He actually treat the deities none different than the Supreme Lord Himself. महाराज कभी किसी को सस्ते में नहीं लेते हैं, हल्के में नहीं लेते महाराज कभी हल्के में नहीं लेते कि हाँ भी कोई बात नहीं बहुत दिनों से उनके मेरे पास थे महाराज बहुत ही गंभीरता से उनको साक्षात भगवान मान करके उनकी सेवा करते हैं Try to follow in his footsteps. If the householders, which are recommended to worship deities for their purification and to have a regulated life, they should also follow in that way how the spiritual master performed puja or worship of the Supreme Lord. तो हमें महाराज के चरण चिन्हों का अनुगमन करना चाहिए विशेष रूप से जो गृहस्थ भक्त हैं जो अपने घरों में उनको आज्ञा मिली हुई है कि अपने घरों में श्री विग्रह की पूजा अर्चना कर सकते हैं तो उनको बड़े गंभीरता से श्री विग्रह की पूजा अर्चना करते हुए नियमों का उसी प्रकार कठोरता से पालन करना चाहिए और प्रयास करना चाहिए कि कम से कम श्री गुरु महाराज के चरणों का अनुगमन करते हुए हम किसी स्थिति में भगवान की सेवा कर सके It's not different than the Supreme Lord Himself. भगवान श्री का अच्छा विग्रह जो फॉर्म है अच्छा विग्रह जो रूप है वो साक्षात श्री कृष्ण से अभिन्न है And it says in the sastras actually that when we perform puja for the deities, actually we are doing it only on behalf of our spiritual master. ऐसा शास्त्रों में बताया जाता है कि जब हम श्री विग्रह की प्रतिदिन पूजा अर्चना करते हैं तो वो हम केवल अपने गुरु महाराज के सहायता के रूप में ही अच्छा विग्रह की सेवा कर रहे होते हैं वो हमारी डायरेक्ट सेवा नहीं गुरु महाराज के मुख की सहायता होती है सेवा करने की That's why before the puja we ask permission from guru to offer items for Krishna. और इसीलिए जब भी हम पूजा करते हैं तो पूजा करने से पहले जो अलग अलग उसके अंग हैं और उनको अर्पित करने से पहले हम गुरु से परमिशन लेते हैं कि गुरुदेव हम ये अंग जो है आप कृष्ण के अर्पित करने जा रहे हैं आप ही One time, a disciple of Srila Prabhupada asked him, how do you offer items to Lord Krishna? तो एक बार श्रील प्रभुपाद जी के शिष्य ने श्रील प्रभुपाद जी से पूछा कि कैसे ये जो आरती के अलग अलग आइटम्स हैं आप कृष्ण को अर्पित करते हो How do you do it? What is the process? तो किस प्रकार से आप करते हो? किस साधन का आप प्रयोग करते हो? And Prabhupada says, just by offering to the spiritual master and chanting proper mantras, then the worship or the offerings to Krishna is complete. तो Prabhupada जी ने उत्तर दिया केवल गुरु की कृपा से गुरु के माध्यम से गुरु के परमिशन लेकर के और सही मंत्रों का उच्चारण करके अगर हम आरती करते हैं और पूजा करते हैं तो कृष्ण की पूजा पूर्ण हो जाती है Why? क्यों? Because when we offer to Guru Maharaj, he doesn't take, oh, this is for me. No, he offers whatever we offer to him to the Supreme Lord. क्योंकि हम जब भी कुछ अपने गुरु को अर्पित करते हैं, तो गुरु ये नहीं सोचते हाँ ये तो मेरे लिए है। गुरु उस
उपहार को लेकर के कृष्ण को अर्पित कर देते But then, every time Guru Maharaj will take prasad that you cook or you offer, he will say, "Is this offer?" तो इसलिए आप देखोगे जब भी महाराज के लिए कुछ प्रसाद हमने तैयार किया, हमने कुकिंग करी, महाराज के पास लेके जाएंगे, तो महाराज सबसे पहला प्रश्न पूछेंगे, क्या ये भोग लगा हुआ है? Because if this is not offered and you're only offering to me without being offered to the Supreme Lord, then it is boga. तो अगर महाराज क्या इच्छा रहे कि अगर आप मुझे अर्पित कर रहे हो बिना भगवान को अर्पित किए हुए तब तो ये प्रसाद नहीं भोग है So how do we understand this again? तब मैं इस बात को कैसे हम कैसे समझ सकते हैं इस बात को? When we offer items or foodstuffs to Guru Maharaj, he doesn't take it immediately. He asks, where is this prasad or not? तो जब हम गुरु महाराज को डायरेक्टली कोई चीज अर्पित करते हैं तो गुरु महाराज तुरंत उसको स्वीकार नहीं करते वो जानना चाहते हैं कि ये प्रसाद है या नहीं है That means they have to be offered also to Krishna but you have to chant the pranam mantras of guru also तो इसका अर्थ यह है कि हम पहले विष्णु को अर्पित होना चाहिए पर अर्पित करने से पहले आपको गुरु का प्रणाम मंत्र भी बोलना पड़ेगा Yes, the worship of the Supreme Lord We must be very extra careful, just like our Guru Maharaj, how he worshipped the Supreme Lord. तो भगवान की अच्छा विग्रह की पूजा जो है बहुत ही सावधानी पूर्वक होनी चाहिए, जैसे कि हमारे गुरु महाराज पूरा सावधानी से करते हैं, तो हमें भी उतनी ही सावधानी बरतने का प्रयास करना चाहिए. And he never missed mangal arti. ओ, महाराज कभी भी मंगल आरती मिस नहीं करते. But I remember one time he missed mangal arti. तो उस समय मैं दिल्ली में गया पर हम सभी समय पर वृंदावन जाया करते थे ना And I saw him, he was so tired, he was so exhausted. And he told me to wake him up the next day for Mangal Arti. एक बार महाराज बहुत थके हुए थे और पूरी तरह से मतलब शरीर उनका थका हुआ था तो महाराज ने जनार्दन महाराज को बोला कि सुबह मुझे उठा देना मंगल आरती के लिए So I thought to myself, well, he's very tired. I don't think he should get up. उठाया महाराज बहुत गुस्सा हुए जनार्दन महाराज पे और बोले गुस्से में होते हुए जोर जोर से महाराज बोलने लगे तुमने क्यों नहीं उठाया सुबह मुझे मैंने कभी भी कृष्ण बलराम मंदिर में मंगल आरती नहीं करी I was thinking of a higher cause but actually we have to follow his order तो उस समय महाराज बोले कि मुझे लग रहा था कि मैं ऊंचे कारण को देख रहा हूँ परंतु अभी हमें लगता है कि महाराज की आगे आगे बात करनी चाहिए Like Prabhupada says, if I ask you to give me a glass of water and you give me a glass of milk that is no good we were thinking oh garam dood is better than tandi pani so it's not good So we should not be more intelligent than our spiritual master. अपने आप को ज्यादा बुद्धिमान नहीं बनना चाहिए अपने गुरु महाराज से। I remember in the early days, I mean, you know, just in the beginning when I used to, I traveled with Guru Maharaj, and usually, actually, the disciples should get up before the spiritual master. तो महाराज बता रहे हैं कि शुरू के समय पे जब मैं महाराज के साथ घूमा करता था मैं याद कर रहा हूँ कि वैसे तो होना क्या चाहिए कि शिष्य जो है गुरु से पहले उठ जाए But then it's the other way around. परंतु उस समय स्थिति कुछ उल्टी थी Because we were like no rest during the whole well for me whenever he told me whenever I see you you're always sleeping परंतु उस समय क्या होता था पूरा दिन बिल्कुल रेस्ट नहीं मिलता था परंतु महाराज जब उनको देखते थे गुरु महाराज
बोलते हैं जब भी मैं तुम्हें देखता हूँ तुम सो रहे होते हो. This is so tiring. You know, we get up in the morning, Mangal Aarti, you don't have rest during the day, and you sleep at 12 o'clock. Lots of prasadam, but no rest. बोलते हैं बहुत ज़्यादा थकाने वाली हालत होती थी. सुबह सुबह आप मंगल आरती के लिए उठ जाओ, रात को जाके 12 बजे आप सो, शरीर का बेड़ा गर्म हो जाता था. बहुत सारा प्रसाद खाने को मिलेगा पर कोई आराम नहीं. And then what will happen is that he will wake me up. तो होगा क्या कि महाराज फिर आके जनाब को महाराज को उठा देंगे. For mangal aarti. So the spiritual master is always offering Krishna four kinds of delicious food, analyzed as that which is licked, chewed, drank, and sucked. When the spiritual master sees that the devotees are satisfied by eating Bhagavan Prasad, he is satisfied. I offer my respectful obeisances unto the lotus feet of such a spiritual master. Guru, Shri Guru, जो कि श्री कृष्ण का चार प्रकार का जो भोजन अर्पित भोजन है, प्रसाद है, जिसमें चाटने योग्य, चूसने योग्य, निगलने योग्य और चबाने योग्य, ऐसे चार प्रकार का जो कृष्ण का अर्पित भोजन है उसको प्रसाद रूप में आस्वादन करते हैं और बहुत ही संतुष्टि का अनुभव करते हैं, आनंद का अनुभव करते हैं जब वो देखते हैं कि सभी भक्त लोग श्री कृष्ण के ऐसे प्रसाद का आस्वादन कर रहे हैं. ऐसे संतुष्ट श्री गुरुदेव को मैं प्रणाम करता हूँ. Not all know, but many of us know that Guru Maharaj is a very strict diet. तो हम में से कई लोग जानते हैं कि गुरु महाराज की बहुत ही strict और बड़ी ही limited diet है जो खाते हैं. Not like us, samosa, rasgulla, jalebi. हमारे जैसी आदत नहीं है कि जो आया आने दो, समोसा, जलेबी, रसगुल्ला, कचौरी, pasta, pizza. Pizza, pasta, अलग अलग रास्ता भी आने दो. So when we were traveling, the devotees were, it's like ahead of time, they will ask me what is Guru Maharaj's diet. तो जब महाराज गुरु महाराज के साथ यात्रा पे होते हैं तो पहले से ही गुरु महाराज से चेक करते हैं कि गुरु महाराज किस प्रकार का भोजन स्वीकार करते हैं. And then I will tell them, Guru Maharaj's diet has never changed for the last 40 years. It's the same. No oil, no potatoes, no tomatoes, very little spices, but very, very strict. तो महाराज बता रहे हैं गुरु महाराज के बारे में कि पिछले 40 साल से महाराज की कोई डाइट चेंज नहीं हुई है. ना कोई तेल होता है, ना कोई इसके अंदर आलू होते हैं, ना टमाटर होते हैं, बहुत हल्के फुल्के कोई मसाले होते हैं. Yes, but then I will tell them, but don't forget my pizza. But that was in the beginning. अभी भी नहीं है ये बात, पुरानी बात है. But now they remembered what I told them before, and now they still even, you know, offer me this very opulent and rich items. पर क्योंकि उन लोगों को पुरानी बातें याद है, तो इसके आज भी मुझे वैसे ही बड़ा ही भव्य और बहुत ही सारे आइटम्स देकर के प्रसाद देते हैं. महाराज के सिंपल And then now, Guru Maharaj, when he sees me eating pizza, he says, why are you eating pizza? Well, I told him, I never told him, I don't invite him to make any pizza. Because they remember what I told them before. But sometimes Guru Maharaj will be offered with prasad, but there is no taste. It's like, you know, very dry. और कई बार महाराज का ऐसा भी प्रसाद अर्पित किया जाता है, कहते हैं भक्तों गुरु महाराज को, जिसके अंदर कोई टेस्ट नहीं होता, बिल्कुल सूखा सूखा होता है वो. He will still eat them, but then he will tell me, there's no taste in this. महाराज खा लेते हैं और खाने के बाद बोलते हैं महाराज जनार्दन महाराज बोल, इसके अंदर बिल्कुल भी कोई टेस्ट नहीं. Sometimes he'll say, oh, it's too spicy. और कई बार महाराज बोलेंगे तो बहुत ज्यादा मसालेदार है. Really?
But it has one very special kind of preparation he likes a lot. You know this tanbik, what do you call this? You know, it's like a meat, but it's just like rolled like this. Matra. Huh? Matra. And if it's gonna be offered with sweets, and he would just take a little pinch, you know, of the sweets. Unlike us, we will swallow the whole thing. And and sometimes they will prepare so many preparations. And he will always say, "Oh, you're making me fat." But actually, a Guru Maharaj doesn't eat a lot. It's just, I don't know how he survived that way. I think it was done intentionally by the cooks, so that they will be able to honor the Mahaprasad. They do that to Prabhupada also. They'll cook so many items, like always a Vyasa Puja. So they will prepare so many items so that, you know, Prabhupada, and Prabhupada will taste every item, small. And then when the servants will clean up and take the Mahaprasad, then some devotees will say, "I want that." अब फिर क्या करेंगे फिर जो शीश प्रभुपाद जी के सेवक होते थे वो प्रभुपाद जी की प्लेट लेके जाते थे सफाई करते थे और फिर वो जो वहां प्रसाद बांटते थे परंतु कुछ फल खाते थे मुझे ये वाला देना अरे प्रसाद दे Are you like this also when it comes to prasad? You have something. आप तो कोई ऐसा लगता है जब प्रसाद सामने आता है. So Prabhupada, he heard this, he says, mix them all up. Just like in Delhi. Right? In Mahaprasad in Delhi, we do like that. I remember when I used to live in Delhi, we mixed all the Mahaprasad together. The sweets and the everything. Prasad is prasad. Either sweet or namkin. But others are prohibited to eat sweet, so they can have a little choice. Prasad prasad hota hai, chahe wo meetha ho ya namkin ho. Par to apko jo kuch log jinko meetha mana hai, ki wo dusri cheez hai. The spiritual master is always eager to hear and chant about the unlimited conjugal pastimes of Radhika and Madhava, and their qualities, names, and forms. The spiritual master aspires to relish this at every moment. I offer my respectful obeisances unto the lotus feet of such a spiritual master. So Shri Guru, hamesha Shri Radha aur Krishna ke Radha aur Madhav ke guhyatam leelaon ka aaswadan karne aur unki sundar leelaon ka aaswadan karne ke liye lalaye rehte hain aur aise Shri Guru ke charnon mein main pranam karta hoon. The spiritual master is very dear because he is expert in assisting the gopis who at different times make different tasteful arrangements for the perfection of Radha and Krishna's conjugal loving affairs within the groves of Vrindavan. Shri Guru Krishna ke bahut priye hain kyunki Shri Guru
ललिता विशाखा इत्यादि गोपियों की सहायता करते हैं श्री वृंदावन में निकुंज में श्री कृष्ण की और राधा रानी की सेवाओं में तैयारी करने के लिए। I offer my most humble obeisances unto the lotus feet of such a spiritual master. मैं अपने विनीत हृदय से ऐसे श्री गुरु के चरणों में प्रणाम करता हूँ। So the spiritual master is always absorbed in the meditation about his relationship with the Supreme Personality of Godhead. तो श्री गुरु जो हैं हमेशा लीन रहते हैं अपने हमेशा लीन रहते हैं श्री कृष्ण के साथ अपने संबंध की चिंतन में। He realizes this at every moment. इस पर हमें हर क्षण को जो है उसका आस्वादन करते हैं उस संबंध का और उस चिंतन का। Not a single moment is untouched. कोई भी एक क्षण ऐसा नहीं जाता जिसमें उनको इसका आस्वादन और चिंतन ना हो। He is always in this meditation. वो हमेशा इस चिंतन में रहते हैं। So one time, one disciple of Prabhupada asked him, what is his relationship with Krishna? एक बार श्रील प्रभुपाद जी के शिष्य ने श्रील प्रभुपाद से पूछा कि उनका श्री कृष्ण के साथ क्या संबंध है? Actually, we only have one swarup, siddha swarup, all of us. तो हम सब का एक सिद्ध स्वरूप होता है हम सब का। Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur says we only have one siddha swarup, eternal form. भक्ति श्रील भक्तिसिद्धांत सरस्वती ठाकुर बोलते थे कि हम सब का हमेशा एक शाश्वत नित्य सिद्ध स्वरूप है। चिनारती सने चेनार रोहती सने सुना हमारे नाम आन दे नाम की तनिया सदाबली। This is our eternal relationship with the Supreme Lord. We're all His servants. तो ये हमारा ये श्लोक जो है हमारा श्री कृष्ण के साथ नित्य संबंध है तथा उनके सेवकों के साथ भी हमारा यही संबंध है। So when he was asked, Prabhupada was asked by a disciple about his relationship, he says, this is not the right time for you to know. जब श्री प्रभुपाद जी के शिष्य ने यह प्रश्न श्री प्रभुपाद से पूछा कि आपका क्या श्री कृष्ण के साथ नित्य संबंध है तो प्रभुपाद ने उत्तर दिया कि ये तुम्हारा सही समय नहीं है इस प्रश्न का उत्तर जानने का। When the right time comes, you'll be able to understand who is Krishna and what is your relationship with Krishna. जब सही समय आएगा आप इस बात को समझने में समर्थ हो जाओगे कि कृष्ण क्या है और आपका कृष्ण के साथ संबंध क्या है। And there's a way how we'll be able to expedite that. और इसमें इसका एक विधि है एक रास्ता है जिससे कि आप इसके अंदर दक्षता प्राप्त कर पाएंगे। How? क्या है वो रास्ता? By assisting our spiritual master in saving the conditioned souls from their suffering in this material world. तो वो विधि है अपने श्री गुरु की सहायता करना कि संसार के बद्ध जीवों को कि संसार के कष्टों से मुक्त करने में। The more we tell others about Krishna and their relationship with Krishna, being eternal servants, Krishna being the supreme master, then the more we become purified and the more also we understand who we are, who is Krishna and what is our relationship with Krishna. जितना ज्यादा हम दूसरे लोगों को भी बताने में सहायता करेंगे कि उनका कृष्ण के साथ क्या संबंध है कृष्ण के साथ उनका नित्य दासत्व का संबंध है जितना हम ये दूसरे लोगों को रियलाइज कराएंगे सहायता करेंगे उनको स्मरण कराने में उतना हमारा श्री कृष्ण के साथ और गुरु के साथ जो निजी संबंध है वो गाढ़ होता चला जाएगा। Srila Prabhupada is like that. You know, he never talks, even Lord Chaitanya Mahaprabhu, he never talks about this different esoteric conjugal loving relationships between Radha and Krishna and the gopis. Shila, Shri Chaitanya Mahaprabhu, Shila Prabhupada, ये लोग कभी भी ऐसा नहीं किए कि किसी के साथ बैठकर के ऐसे गंभीर विषयों पे जो कि श्री श्री राधा और कृष्ण के और गोपियों के साथ के जो लीलाएं हैं उन पे चर्चा कर रहे हो। Very chosen. Ramananda Roy, Sarva Dhammadhar, Sikhi Maharti. Yes, he would. गिने हुए दो चार चुने लोगों के साथ ही ऐसी चर्चाएं करते थे रामानंद राय स्वरूप दामोदर सिक्की महाराज की इत्यादि। So, Srila Prabhupada is like that. Whenever he will give class, he will always repeat the same thing again and again. You're not this body, you're a spirit soul. You are not meant to be here. Our goal is to go back to Godhead. और श्रील प्रभुपाद जी बिल्कुल उसी का अनुगमन करते हुए
इसी विधि का पालन करते थे। हर प्रवचन में श्री प्रभुपाद एक ही बात को रिपीट करते थे, बार बार सेम बात बोलते थे कि आप ये शरीर नहीं हो, आप आध्यात्मिक सुलिंगी हो, आप आध्यात्मिक आत्मा हो और आप इस संसार में रहने के लिए नहीं बने हो, आपको तो भगवान के नाम जाना चाहिए। In Los Angeles, in the Deity department, the Deity prep room where they prepare, you know, the garlands and the ornaments, they will hear Prabhupada's tapes every day, lecture every day. So, Los Angeles, जहाँ पर श्री रविग्रह के लिए जो डिप्टी डिपार्टमेंट है, जहाँ पे भगवान के शिकार का सामान और सारी चीजें हर रोज तैयार की जाती थी, तो वहाँ श्री प्रभुपाद जी का वो आज भी जो है हर दिन प्रभुपाद जी का लेक्चर चलाते हैं वहाँ पर। And there was a visiting devotee from Vrindavan, he's a scholar, very intelligent, very intelligent devotee. तो एक श्री वृंदावन धाम से एक भक्त जो है बहुत ही विद्वान, बहुत ही बुद्धिमान, वो भक्त जो है भ्रमण करते हुए लॉस एंजेलिस टेंपल में भी उधर गया। एंड सो ही वाज इन लॉस एंजेलिस बिकॉज़ हिज मदर वाज देयर। ही वुड हेल्प इन द डेटी डिपार्टमेंट एंड ही विल हियर द सेम प्रॉपर लेक्चर फॉर 2 weeks। तो ये भक्त जो गया वहां पर तो उसकी माता जी भाई थी, तो इसलिए वो भी वहां रह रहे थे और वो डीटी डिपार्टमेंट में जो है सेवा इत्यादि में सहायता करने लगे। तो 2 हफ्ते तक प्रतिदिन एक ही प्रभुपाद जी का सेम लेक्चर जो है रोज सुनता था, रोज सुनता था। So he asked the fellow pujari, he says, "Have you noticed we're hearing the same lecture of Prabhupada for the last 2 weeks?" तो उसने जो उसके साथ ही पुजारी था, सेवक पुजारी सेवक, उससे बोला, तुमने एक चीज का ध्यान दिया, पिछले 2 हफ्ते से एक ही लेक्चर रोज सुन रहे हो। Did you do this on purpose or it is a mistake? क्या कि तुम जानबूझ के ये कर रहे हो या गलती से हो रहा है? The other pujari says, "No, this is on purpose. Have you remembered already? Have you memorized the lecture that we're giving for the last 2 weeks already?" तो बताया उन्होंने purpose? Yes, purpose. वो बोले कि इसके पीछे कारण है। पुजारी ने बोला इसके पीछे कारण है, क्या तुमने ये लेक्चर को याद कर लिया जो पिछले 2 हफ्ते से हम रोज सुन रहे हैं? Prabhupada's lectures are so potent. श्री प्रभुपाद जी के प्रवचन जो है इतने शक्तिशाली है। The lectures that he gave, it may seemingly like elementary, but they're very, very deep. जबकि श्री प्रभुपाद जी जब प्रवचन देते हैं, देखने में तो ऐसा लगता है कि बहुत ही ऊपरी ऊपरी स्तर पे चर्चा की जा रही है, परंतु वास्तव में बहुत गंभीर है। That's why some devotees, they said, "Oh, Prabhupada is only lecturing elementary, he's not giving us the highest." एक कुछ भक्तों ने बोला कि ये श्री प्रभुपाद जी हमारे जो है बस ऊपरी ऊपरी बातें बता रहे हैं, भारी भारी बातें बता रहे हैं और हमारे हाँ ABCD बता रहे हैं और हमारे को कोई हायर चीज नहीं बता रहे। But are we ready to receive that? पर क्या हम तैयार हैं उसको प्राप्त करने के लिए, स्वीकार करने के लिए? So in traveling with Guru Maharaj, I've heard many of his lectures, but every time I hear his lecture, now I realize how deep they are. तो महाराज के साथ जनादर महाराज बता रहे हैं, क्योंकि गुरु महाराज के साथ कई बार यात्रा पर रहते हैं, तो महाराज से कई सारे उनके प्रवचन सुनते जा रहे हैं। When we go travel, that lecture will be like almost the same for the whole time, but it becomes like, wow, it's opening up more and more aspects of Krishna consciousness. The more you hear, the more you actually realize how rich and a city where he was transported on the Rolls Royce. एक बार श्री प्रभुपाद जी एक शहर में आए हैं जहाँ पे श्री प्रभुपाद जी रोल्स रॉयस के द्वारा जो है ट्रेवल कर रहे थे। तो वहां पर एक जो रिपोर्टर था, न्यूज रिपोर्टर, उसने प्रभुपाद से प्रश्न पूछा।
And Rolls Royce is considered to be one of the most expensive cars in the world. माना जाता है कि Rolls Royce जो है संसार की सबसे ज्यादा महंगी कारों में से एक है. And therefore he was asked, Your Highness. You preach detachment, you preach renunciation, and you are riding in a Rolls Royce. How is this? The reporter ने बोला प्रॉब्लम आपको, Your Highness, आप जो है वैराग्य की शिक्षा दे रहे हो, त्याग की शिक्षा दे रहे हो, पर आप जो है सिर्फ घूम रहे हो Rolls Royce में. And he replied, I am the guru of the most richest country in the world. Even if you offer me gold, that is not enough. Gold car, that is not enough. गुरु हूँ संसार के सबसे धनी देश का, तो इसलिए अगर तुम मुझे सोना भी अर्पित करोगे, सोने की कार भी अर्पित करोगे, तो वो भी कम है. I remember one time we arrived from traveling Delhi airport. And the disciples of Guru Maharaj, they want to surprise him. There was a very spanking, brand new BMW waiting for him. I don't know, do you remember this? So Maharaj, याद कर रहे हैं कि एक बार गुरु महाराज के साथ एयरपोर्ट पे आए महाराज दिल्ली के एयरपोर्ट में, तो दिल्ली के भक्तों ने सोचा कि महाराज के लिए हम स्पेशल आएंगे और महाराज के लिए वहां लेकर तो पहुंचे हैं चमकती हुई चमचमाती बिल्कुल नई BMW गाड़ी. German technology, the best. Prabhupada says German technology is the best. Second is Japanese. Prabhupada ji bolte hain ki German technology sabse badhiya hai, uske baad hoti hai Japanese. So ye jo car hai, German technology. Like Toyota, this is like second. Toyota hai yaar, sab dusre level pe. Then he says, I'm not gonna ride in this car. Hamara bol, main is car ke andar nahi baithne wala. Where is my old car? Meri purani gaadi kahan hai? Kya hai Toyota? So humble. You know, he doesn't want to show to others as an example that you know he's living in a very luxurious way, even if it's used for Krishna's seva. यहाँ अगर कृष्ण की सेवा के लिए भी उनको अगर अच्छा जीवन स्वीकार करना पड़े, लग्जरी लाइफ स्वीकार करनी पड़े, तो कृष्ण की सेवा के लिए महाराज को स्वीकार नहीं कर रहे, क्योंकि एक उदाहरण स्थापित करना चाहते हैं. This is the way how the disciples would like to show their love and respect for Guru, and they offer him a brand new BMW. He says, "No, no, I'm not gonna. No. Where is my car?" ये भक्तों का प्रेम था महाराज के प्रति कि महाराज को नई BMW अर्पित करना चाहते थे कि महाराज कंफर्ट से रहे. भक्तों का प्रेम था जो दिखाया उन्होंने महाराज के प्रति, पर महाराज ने दूसरी राह पुरानी कर दी. So the disciple says, well, somebody has to ride on this because it's brand new. And he told him, Maharaj, you ride on the car. So I ended up riding the car. तो फिर भक्तों ने बोला कि महाराज ये एकदम नई गाड़ी लाए हैं आपके लिए, किसी ना किसी को तो इसमें भी बैठना पड़ेगा. तो गुरु महाराज जनार्दन महाराज को बोले कि आप जाओ उस गाड़ी में. और मैं महाराज की आज्ञा का पालन करता हूँ. Representative of Supreme Lord, the spiritual master has to be given respect, because we show our love to the Supreme Lord the way how we love the spiritual master. अगर हम गुरु कृष्ण से प्रेम करना चाहते हैं, तो हमें निश्चित रूप से श्री गुरु को प्रणाम, प्रेम और आदर सम्मान प्रदान करना पड़ेगा, क्योंकि जिस प्रकार से हम श्री गुरु को प्रेम अर्पित करते हैं, समर्पण करते हैं, आदर करते हैं, वही प्रेम आदर सम्मान श्री कृष्ण के लिए होता है. There is no way of developing our love towards Krishna without developing our love towards our Guru. ये असंभव है कि हम श्री कृष्ण के प्रति अपना प्रेम जागृत कर लें श्री गुरु के प्रति अपना प्रेम जागृत किए बिना. The way we treat our spiritual master reflects in how we are going to be treating Supreme Lord. जिस प्रकार से हम अपने गुरुदेव के साथ व्यवहार करते हैं, वो प्रदर्शित करता है कि कैसे हम श्री कृष्ण के साथ करेंगे.
we will not be able to understand the position of Guru. No way. हो सकता है कि हम ना समझ पाए बल्कि नहीं समझ पाएंगे गुरु की जो स्थिति है उसको हम नहीं समझ पाएंगे. That's why to serve the Supreme Lord is not as dangerous as serving the spiritual master intimately, closely. श्री कृष्ण की सेवा करना उतना खतरनाक नहीं हो सकता जितना अपने श्री गुरु की एक सेवा नजदीकी भाव से उनके बापू की सेवा करने में जितना खतरा हो सकता है. When you worship the Supreme Lord and you commit offenses in his Archabhigraha form, you can chant Hare Krishna Maha Mantra or one chapter of the Bhagavad Gita, then your offenses will be nullified. अगर आप भगवान श्री कृष्ण की अर्चविग्रह फॉर्म में उनकी सेवा कर रहे हो, सेवा करते हुए गलती से कोई अपराध हो गए, तो आप हरे कृष्ण महामंत्र का जप करके वह भगवद गीता का एक अध्याय का साइटेशन करके आप उस अपराध से बच जाओगे, मुक्त हो जाओगे. But if one who is serving the spiritual master in close proximity, one must be extra careful because there's a tendency that you may compare the spiritual master to yourself or as an ordinary person. परंतु वो व्यक्ति जो श्री गुरु की गुरु महाराज की बहुत करीब से बहुत नजदीक से सेवा कर रहा है उसको बहुत अत्यधिक सावधान रहना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर इतना बड़ा दुर्घटना ये घट सकती है कि हम अपने गुरु को अपने ही जैसा मानने लग जाएं या फिर उनको कोई साधारण मनुष्य समझ लें. And if this thought comes into one's mind, then the parad will start. और जैसे ही इस प्रकार की विचारधारा यदि किसी के मन में प्रवेश करेगी उसी समय अपराध शुरू हो जाएंगे. And it doesn't matter how many Hare Krishnas one chants, it doesn't matter how many chapters of the Bhagavad Gita one recites, it will not be nullified. और फर्क नहीं पड़ता कि आप कितने भी भगवद गीता के अध्यायों का उच्चारण कर लो, कितना हरे कृष्ण मंत्र का जप करो, इस अपराध का कोई समाधान नहीं. It says that we cannot understand Krishna, Radharani, Shiva and Guru. Tattvas. These are Krishna Tattva, Radha Tattva, Shiva Tattva and Guru Tattva. No possible how we'll be able to understand who they are. हम लोग प्रयास कर सकते हैं समझने के लिए गुरु कृष्ण शिव और गुरु राधा तत्व गुरु तत्व कृष्ण तत्व शिव तत्व इनको समझने का प्रयास कर सकते हैं परंतु यह असंभव है कि हम इनको पूर्ण रूप से समझ जाएं. Don't try to understand them. इनको समझने का प्रयास मत करो. So what can we do? तो फिर क्या कर सकते हैं? Try to develop our love for them. हम उनके लिए प्रेम जागृत करने का प्रयास कर सकते हैं. Even to Lord Shiva, who is Vaishnavanam Yadashambhu. भगवान शिव के लिए भी हम प्रेम जागृत करने का प्रयास कर सकते हैं. वो वैष्णव में सर्वश्रेष्ठ हैं. One last, by the mercy of the spiritual master, one receives the benediction of Krishna. Without the grace of the spiritual master, one cannot make any advancement. Therefore, I should always remember to praise the spiritual master at least 3 times a day. I should offer my respectful obeisances unto the lotus feet of my spiritual master. आप कुछ लोग हैं कि गुरु की कृपा के बिना कोई कृष्ण की कृपा प्राप्त नहीं कर सकता, बल्कि केवल गुरु की कृपा से ही यह संभव है कि हम श्री कृष्ण के चरणों की कृपा को प्राप्त कर सके. इसीलिए हमारे को निरंतर हर क्षण हमेशा अपने श्री गुरु के चरणों का स्मरण करते रहना चाहिए, उनको वंदन करते रहना चाहिए, प्रणाम करते रहना चाहिए, परंतु कम से कम दिन में 3 बार तो हमारे को श्री गुरु के चरणों में प्रणाम करना ही चाहिए. Respectful obeisances to Guru 3 times a day. तो शास्त्र में ऐसा बताया जाता है कि एक शिष्य को कम से कम दिन में 3 बार अपने गुरु को चरणों में प्रणाम अर्पित करना चाहिए. However, that doesn't stop there. We should always remember constantly 24 hours a day our spiritual master. और फिर भी इसका ये नहीं है कि बस 3 बार प्रणाम करके खत्म हो गया. हमारे को हर समय हर क्षण 24 hours 24 घंटे अपनी चेतना में श्री गुरु के चरणों की और उनकी आज्ञाओं का स्मरण करते रहना चाहिए. Prabhupada says, I there is never a time that I feel separated from my spiritual master. श्रील प्रभुपाद जी बोलते हैं कि ऐसा कोई समय नहीं था. श्रील प्रभुपाद जी कहते हैं ऐसा कोई समय नहीं था जब मैं अपने श्री गुरु से
अब विरह का अनुभव करो कि मुझसे दूर चले गए हो. And I remember whenever we travel with Guru Maharaj, we will do morning full morning program. और मुझे याद है कि मैं जब भी गुरु महाराज महाराज बोले मुझे याद है जब भी मैं गुरु महाराज के साथ ट्रैवल करता हूँ तो महाराज कहीं भी हो फुल मॉर्निंग प्रोग्राम करते हैं महाराज पूरा मॉर्निंग प्रोग्राम गुरु वस्तकम मिसिंग अ प्रेयर्स तुलसी पूजा गुरु पूजा एवरीथिंग ऑल इन वन शॉट और महाराज सब कुछ करेंगे गुरु अष्टकम तुलसी पूजा गुरु पूजा नरसिंह आरती तुलसी पूजा गुरु पूजा सब कुछ एक साथ करेंगे महाराज इवन ऑन द प्लेन व्हेन वी आर इन द प्लेन एंड वी विल गो अर्ली इन द मॉर्निंग आई विल हियर हिम चैंटिंग द गुरु अष्टकम और महाराज बता रहे हैं कि अगर हवाई जहाज में भी जा रहे होंगे हवाई जहाज में भी अगर जब सुबह सुबह अगर निकल जाएंगे मंगला आरती से पहले तो महाराज बताते हैं कि साथ में गुरु महाराज वो हवाई जहाज में भी गुरु अष्टकम गा रहे होंगे गुरु महाराज एंड ही इज नेवर सेपरेटेड फ्रॉम प्रभुपाद और गुरु महाराज कभी भी शिला प्रभुपाद से अलग नहीं रहते we always want to remember प्रभुपाद हमेशा वो शिला प्रभुपाद का स्मरण करते रहना चाहते हैं and we can see that he has a ring प्रभुपाद ring और हम देख सकते हैं कि गुरु महाराज के हाथ में एक अंगूठी है प्रभुपाद जी के चित्र के साथ so we should also be like that we should always remember our guru maharaj 24 hours a day हमें भी वैसा ही होना चाहिए निरंतर हमारे को अपने 24 घंटे अपने गुरुदेव का स्मरण करते रहना चाहिए because without his mercy we will not get krishna's mercy क्योंकि उनकी कृपा के बिना हम श्री कृष्ण की कृपा प्राप्त नहीं कर सकते without the grace of guru we will not receive the grace or blessings from krishna बिना गुरु की कृपा के हम श्री कृष्ण के आशीर्वाद और कृपा को प्राप्त नहीं कर पाएंगे so our coming or our being here in the holy place natwa having darshan of Srinatha ji is only because of the mercy of our guru maharaj हमारा यहाँ आना नाथ द्वार में भगवान के दर्शन करना भक्तों का संग करना ये सब कुछ संभव हो पा रहा केवल श्री गुरु महाराज की कृपा ये मेवाड़ एक्सप्रेस की टिकट खरीदने से नहीं पहुंचे अभी that is not the reason why you are here it is not by flying Air India or Indigo और ऐसा भी नहीं है कि आप Air India में या Indigo में फ्लाई करके यहाँ पहुंच गए that you are here because you have desire to be here and that became fulfilled because the blessings of Guru Maharaj आप इन सब कारणों से नहीं आए आप यहाँ पहुंचे हो क्योंकि आपकी इच्छा थी यहाँ पर आप पहुंचने की और गुरु महाराज की कृपा से वो इच्छा पूर्ण हुई है So, in conclusion, we'd like to thank the organizers of this wonderful yatra, very, very spiritually surcharged, energized yatra, having the opportunity to have your association and especially many devotees from different parts of the world like Dubai, Abu Dhabi, US. Sure, so many more from different parts of the world are here because they are so eager to have darshan of the Supreme Lord and their Guru Maharaj. Maharaj, विशेष रूप से आभार प्रकट करना चाह रहे हैं उन भक्तों का जो कि ऑर्गेनाइज करने में लगे हुए हैं व्यवस्थापन में लगे हुए हैं इतनी सुंदर अद्भुत आध्यात्मिक शक्ति से भरी हुई यात्रा का और जहाँ पे सब भक्त जो आप आए आप सबका भी और विशेष रूप से और भी जो भक्त जो विदेशों से अबू धाबी रशिया इत्यादि से आए हैं महाराज सबका विशेष आभार प्रकट करना चाहता हूं एंड इट्स नॉट सो इजी टू ऑर्गेनाइज सच अ बिग ग्रुप लाइक दिस वंडरफुल एटमॉस्फेयर दैट्स बीइंग क्रिएटेड एट दिस वेरी मोमेंट तो ये बहुत आसान कार्य नहीं है कि इतने बड़े ग्रुप के लिए इतने सारे भक्तों के लिए एक साथ आयोजन किया जाए व्यवस्थापन किया जाए बहुत मुश्किल है कि इतने सारे भक्तों को ला करके और ऐसा एक माहौल क्रिएट कर दिया जाए जहाँ पे हम आध्यात्मिक शक्ति का अनुभव कर सकें बहुत बहुत धन्यवाद हरे कृष्ण